बर्पिंग या डकारों का आना, बिला वजह डकार आते रहना या खाने के बाद बहुत ज़्यादा डकार आना, ये एक बड़ा तकलीफ दे जो अलामत है, क्योंकि महफिल में बैठे हुए बंदा जोर जोर से डकार ले रहा है तो लोग बड़ा अजीब फील करते हैं। तो इसके लिए होम्योपैथी में बहुत अच्छी मेडिसिन हैं जिनके जरिए से हम इसका बड़े आसानी से इलाज कर सकते हैं। आपके पेट में गैस है या आपको खाली पेट भी डकार आते हैं या खाना खाने के बाद डकार आते हैं, तो अकॉर्डिंग टू सिम्टम्स अगर होम्योपैथी की मेडिसिन इस्तेमाल की जाए तो ये बर्पिंग का मसला बड़ी आसानी से हल हो सकता है।